नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि बाइक की चेन किस प्रकार टाइट की जाती है और हम इसको कैसे टाइट करते हैं वो हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हमने एक ये नट खोल लेना है और उधर से भी एक 17 नंबर का या 19 नंबर का नट होगा, उसको खोल कर ढीला कर लेना है। और उसके बाद ये जो 22 नंबर का रिंग पन्ना हमारे पास गोटी है चक्के की, हम उससे या 22 नंबर रिंग पन्ने से इसको ढीला कर लेना है। ढीला करने के बाद और हमने आईडिया से ही, क्योंकि हमारा रोज़ का काम है इसलिए हम आईडिया से ही चैन को कस लेते हैं और पीछे से थोड़ा सा चक्का खींचना है। ये देखिए दोस्तों, चैन ढीली हम आपको करके दिखा रहे हैं और अब हम इसको टाइट करके दिखाएंगे। हमने क्या करना है, चक्के को थोड़ा सा पीछे से खींचना है और इस जो नट है इसको एडजस्टमेंट को इसको टाइट करना है। तो इसको टाइट करने के बाद इसको अपने आइडिया के हिसाब से सेटिंग कर लेनी है। और उसके बाद सेंटर का जो हाफ एक्सल का जो नट है 22 नंबर का, उसको टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद फिर दूसरे नट को हमने कस लेना है। तो इस प्रकार दोस्तों हम चैन को टाइट कर लेते हैं। तो हम इस प्रकार चैन को टाइट करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम लोग इस प्रकार दोस्तों चैन को कसते हैं। आपको भी अगर समझ लग गई हो तो आप भी इस प्रकार से चैन को कस सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। और ध्यान रहे दोस्तों, चैन को हल्का सा लूज़ ही रखें, उससे क्या होगा कि चाल में कोई फ़र्क